हेलो गाइस। तो यहाँ पे मैं कर रही हूँ दिवाली की सफाई। और देखो अकेले कर रही हूँ, कोई कराने वाला नहीं है। सोचा था मेरे पति देव कराएंगे, तो पति को तो लग ही नहीं रहा कि बेचारी अकेली लगी होगी, अकेले कर रही होगी, लाओ मैं भी करवा दूँ। खर्राटे मार के सो रहे हैं। बताओ अकेले कब तक करूँगी मैं। दिवाली पे भी हम औरतों को बिल्कुल छुट्टी नहीं है। सबको तो छुट्टी मिल जाती है, यहाँ कभी भी छुट्टी ना मिलेगी। बस काम काम काम, सफाई सफाई सफाई।